मुजफ्फरगढ़ में पाकिस्तान रेंजर्स के ज़ेरे इत्माम सैलाब ज़दगान के लिए मकानात की चाबियों की तकसीम की जा रही है और ARY डिजिटल नेटवर्क के सदर डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ DG रेंजर मेजर जनरल याकूब साबिर रुकन बरतानवी पार्लियामेंट चौधरी सरवर भी मौजूद थे इन चाबियों की तकसीम के दौरान। और इस हवाले से हम तफसीलात जानते हैं, हमारे नुमाइंदा खुसूसी नसरुल्लाह मलिक भी वहाँ पर मौजूद हैं। मलिक साहब, ये बताइएगा कि कितनी तादाद में ये चाबियाँ तकसीम की गई और सैलाब ज़दगान को ये चाबियां दी गई हैं, कुछ बताइएगा कि ये DG रेंजर्स के ज़ेरे इत्माम किया गया है? जी नवीन, ये पंजाब रेंजर्स के ज़ेर तमाम जो 9 घरों की तामीर इब्तदाई तौर पर जो उसका पहला मरला है उसके तहत 9 घर यहाँ बनाए गए हैं। सनामा का इलाका ये मुजफ्फरगढ़ में, जहाँ ये आज मुकम्मल हुए हैं और चंद दिनों के अंदर ये घर मुकम्मल किए गए हैं। जिसके बाद आज DG रेंजर पंजाब में जनरल मोहम्मद याकूब यहाँ पहुँचे हैं। उनके हमरा जो है साबिक पार्लियामेंट रुकन पार्लियामेंट बरतानवी पार्लियामेंट चौधरी मोहम्मद सरवर भी मौजूद हैं और ARY डिजिटल नेटवर्क के सदर डॉक्टर शाहिद मसूद भी उनके हमरा मौजूद हैं। उन्होंने यहाँ पर जो मुतासिर सैलाब थे उनमें चाबियों की तकसीम भी की है। और इस हवाले से जो पंजाब रेंजर्स ने जो आज इस इब्तदाई पहले मरले का आगाज़ किया, इसके बाद से अगले मरले पे भी वो एक जो इस स्कीम के तहत घर तामीर कर रहे हैं और जो भी सैलाब के मुतासर अफराद हैं उनके लिए दूसरे मरले पे घर तामीर किए जाएंगे, उनके हवाले किए जाएंगे। इस वक्त भी हम यहाँ पे मौजूद हैं सनामा के उस इलाके में जहाँ ये घरों की तामीर टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि इस वक्त ये घर यहाँ पर मुकम्मल करके बाकायदा इन पर लोगों को मुंतकिल कर दिया गया है और लोगों को आज ये हैंड ओवर कर दिए गए हैं ताकि इसके बाद अगले मरले पे नए घरों की तामीर जो शुरू की जा सके, उसके बाद से ताकि लोगों को ये लोगों की बहाली का जो अब काम शुरू किया गया है इसमें जो रेंजर्स के ज़ेरे तमाम ये काम जारी है, इसमें आगे इसको बढ़ाया जा सके। इस वक्त भी हमारे साथ मौजूद है मेजर जनरल मोहम्मद याकूब DG रेंजर पंजाब, उनसे भी बातचीत करते हैं। डॉक्टर शाहिद मसूद मौजूद हैं, चौधरी सरवर भी मौजूद है यहाँ पे। जनरल साहब, इब्तदाई तौर पर जो आप